वेलकम बैक टू माय चैनल यूपी के भैया जी। अगर आपने कभी क्यूब सॉल्व किया है, आपको सिर्फ क्यूब सॉल्व करना है, अगर नहीं आता तो मैं आज को आपको बताऊंगा कि 3 मिनट में जस्ट कि कौन कैसे सॉल्व करते हैं और कैसे कैसे क्या ट्रिक है इसकी। ठीक है, ये अनसॉल्व क्यूब है, जैसे क्यूब 3 मिनट में करूँगा आपके सामने लाइव। अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करें और नीचे बेल आइकन को दबाएँ, इससे हमारा लिंक और भी मजबूत हो जाएगा। और हमारी वीडियो को शेयर करें, ये वीडियो अंत तक देखिएगा। ठीक है, चलिए करते हैं। पहले हम बनाएंगे कलर को, कोई सा भी कलर चूज़ कर लेते हैं, जैसे ग्रीन वन दैन। ठीक है, ओके, ग्रीन कर लेते हैं, ग्रीन कर लिए। ओके, ग्रीन आ गया। ओके, राइट लेफ्ट फिर डाउन नो राइट, इसको नीचे रखा, इसको ऐसे करा, घुमाया, फिर करा, फिर राइट राइट डाउन राइट डाउन। अब चेक करेंगे नीचे कलर कितने सेम है इसके, क्या इससे बनना है। इधर ये है रेड है, इधर कॉम्बिनेशन इधर है। ठीक है, इसको इधर उठाएंगे, इसे रखेंगे ना, इसका इधर, इसका इधर, इसका इधर, इसका इधर। ये तो सही था, हमने गलत उठा लिया तो इसको हम उठा के इधर रख देंगे। आगे इधर आएगा, सॉरी, सही तो था, मतलब येलो ऑरेंज आएंगे। ठीक है, राइट लेफ्ट अब सेंटर किधर है, इधर ही वाला। जैसे कि बन गया इसका पेड़। ठीक है, ओके, एक वन कलर बन गया, टी बनना है, टी बनना है। अब चेक करेंगे इसके कौन से कलर अपोजिट है। ये इधर इधर राइट आएगा तो राइट लेफ्ट राइट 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 राइट। ठीक है, ओके। अब चेक करेंगे एक बार, रेड वाइट, वाइट किधर है, वाइट, वाइट का ऑरेंज इधर राइट, तो राइट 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 लेफ्ट राइट। ठीक है, ओके। अब चेक करेंगे किधर, एक बार रेड रेड, येलो किधर है, इधर लेफ्ट राइट, ओके। अब एक बार जस्ट चेंज वाइट राइट पे, तो लेफ्ट राइट राइट लेफ्ट राइट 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 लेफ्ट राइट, ओके। तो आपको समझ में आ रहा है ना। तो जस्ट अब देखते हैं, जैसे कि बनना है, आधा बन गया, येलो ऑरेंज इधर आ गया। अब क्या कुछ रह गया, अब नहीं, अब टी देखते हैं, टी किधर बनना है, इधर बनना है। अब क्या करेंगे, कौन ये है कि एल, एल बनना है, एल को चेक करेंगे किधर है, राइट लेफ्ट राइट ओके। एक और वंस मोर मूव, कैसे, राइट लेफ्ट राइट लेफ्ट राइट लेफ्ट राइट। ठीक है, ओके, बन गया प्लस। अब इसको चेक करेंगे, राइट का कॉम्बिनेशन बन गया ना, राइट का कॉम्बिनेशन बन गया। अब क्या करेंगे, अब कॉर्नर, इसके कॉर्नर को पेजेस को सही सेट करेंगे। पेजेस को सेट करने के लिए क्या करना है, हमको एक ही मंत्र है हमारे पास, क्या, इसको ऐसे करो, ऐसे नहीं, ऐसे ऐसे ऐसे, राइट लेफ्ट अप डाउन फॉरवर्ड बैकवर्ड क्लीन। एक ओवर 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2। ठीक है, सारे मैच करके अब क्या करना है हमें, अब सेट करना है ये ऊपर के एजेस, राइट लेफ्ट राइट लेफ्ट राइट राइट लेफ्ट राइट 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 लेफ्ट राइट लेफ्ट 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 राइट
right left right left right right left right left right okay right left right left right right left right left right right left right left right left right left right right left right left right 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 left right left right right left right left right okay right left left right left right left right left right left right right left right right left right left right ऐसे घुमाते रहिए 2-3 बार लेफ्ट लेफ्ट राइट लेफ्ट की कॉम्बिनेशन बन चुका है इसका इतना बन गया है घुमाते घुमाते। अब इसका एक लाइट चेंजर है राइट मूवर डाउन राइट अप लेफ्ट डाउन राइट अप लेफ्ट राइट डाउन अप लेफ्ट राइट डाउन अप लेफ्ट ओके। अब ऐसे भी ऐसे राइट डाउन अप लेफ्ट राइट डाउन अप लेफ्ट। देखा दोस्तों सॉल्व हो गया। अगर हमें वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक सब्सक्राइब एंड शेयर करें और अगर आपको कुछ समझ में नहीं आया तो नीचे कमेंट करें कि कैसे हुआ। मैं आपको और डिटेल में बताऊंगा कि कैसे सॉल्व होता है क्यूब।